guys, welcome back to my channel once again. I hope you all are doing great. किसी ने डाला था कि आप कीबोर्ड और उसका टच पैड है वो भी ज़रा हमें दिखाइएगा कि कैसे ये हो रहा है या कैसे एफिशिएंटली या कैसे यूज़ हो रहा है। आज की इस वीडियो में हम Acer Aspire 7 का कीबोर्ड टेस्ट करने वाले। मुझे काफ़ी लोगों ने, जब मैंने Acer Aspire 7 की अनबॉक्सिंग वीडियो बनाई थी एंड मैं अनबॉक्सिंग वीडियो इसके ऊपर कार्ड में डालने वाली हूँ, सो डू चेक इट आउट। एंड इसमें मैंने उसके बाद बैटरी टेस्ट भी करा था इसका Acer Aspire 7 का, जो कि दोबारा से मैं कार्ड में ऊपर डालूंगी, सो आप उसको ज़रूर चेक करिएगा। सो लेट्स बिगिन द वीडियो विद दिस। सबसे पहले अगर कीबोर्ड की लुक की बात करी जाए तो ये काफ़ी डिसेंट और एलिगेंट लुकिंग है। देखने से ये पता चलता है कि प्रोफेशनल वर्क के लिए एंड बाकी वर्क के लिए ये काफ़ी इजी एंड कंपैटिबल रहेगा। बेसिक मोनोक्रोम कलर कॉम्बिनेशन है कीबोर्ड के कीज का एंड ये कलर थ्रू आउट एसर के लैपटॉप में कॉमन रहा है, जो कि मैट ब्लैक फिनिश है। कीबोर्ड की लेंथ यानी उसकी लंबाई 14.5 इंच है और इसकी ब्रेथ यानी कि चौड़ाई 9.5 इंच की है, जिसमें से 14.5 इंच बाय 4.5 इंच का कीबोर्ड की कीज ले लेती हैं। यानी अगर आप देखा जाए तो पूरी आधी स्पेस कीज कवर कर लेती हैं। बाकी की आधी बची हुई जगह में, जो कि 14.5 इंच की जगह है, वहाँ पे हमारे लैपटॉप की कुछ हाईलाइटेड डिटेल्स की स्पेसिफिकेशंस गिवन है और टच पैड है। ये टच पैड 4.5 इंच लंबा और 3.5 इंच चौड़ा है। सो मान लीजिए कि आपको इसके अंदर स्क्रॉल करने की इतनी ही जगह मिलती है। आप टच पैड में कीबोर्ड सेटिंग्स में जाके टच पैड की सेटिंग्स भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ऑन एंड ऑफ करना टच पैड को वाइल यूजिंग द माउस, या आप टच पैड ऑफ करके सिर्फ माउस भी कनेक्ट कर सकते हैं। एंड देयर आर मेनी अदर सेटिंग्स ऑल्सो, जिसमें आप कीबोर्ड की सेटिंग्स एंड टच पैड की सेटिंग्स को मॉडिफाई कर सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर एंड आपकी यूजेज पे डिपेंड करती हैं। आपको कीबोर्ड के ऊपर एक फिंगरप्रिंट स्कैनर या सेंसर भी मिलता है। ये टच पैड में होता है, जो कि इसके टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे है। ये फिंगरप्रिंट स्कैनर बहुत ही क्विक है और आपके लैपटॉप को विद इन ही कुछ सेकंड्स में खोल देता है। सो इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी एफिशिएंट और काफ़ी क्विक है। कीबोर्ड की कीज की बात करी जाए तो ये काफ़ी स्लीक है और ज़्यादा थिक भी नहीं है, तो ये स्पेस बिल्कुल भी नहीं लेती। कीबोर्ड की यूज़ की बात करें तो आई गेस मुझे ये अभी तक का सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल इन यूज़ कीबोर्ड लगा है। मैंने पहले भी लैपटॉप यूज़ करे हैं, पर उनकी कीबोर्ड में कुछ ना कुछ कमी होती थी, पर आई गेस इसमें इसकी कीज़ का यूजेज काफ़ी अच्छा है। इस पे आप आराम से टाइपिंग वर्क कर सकते हैं एंड मूवमेंट ऑफ हैंड्स एंड फिंगर्स आर अ लॉट स्मूथ एंड कंफर्टेबल इन इट। स्लीक कीज़ होने की वजह से आई गेस आपको टाइपिंग एक्सपीरियंस बहुत ही प्रीमियम एंड क्लासी मिलता है। इस कीबोर्ड की एक बहुत बड़ी खासियत की बात की जाए तो इसकी कीज के पीछे लाइट जलती है। सो इट्स अ बैकलिट कीबोर्ड। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज या फ़ायदा कहें तो ये है कि आप रात को अगर कुछ अपना टाइपिंग वर्क कर रहे हो और अचानक से लाइट चली जाए, तो आपको उस टाइम पे किसी और लाइट सोर्स की ज़रूरत नहीं होगी अपने कीबोर्ड को देखने और उस पर टाइप करने के लिए। आप एकदम आराम से अपना काम कंटिन्यू कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। मुझे ये एक काफ़ी यूज़फुल और अच्छा फीचर लगता है, बिकॉज मैं जनरली रात में ही लाइट्स ऑफ करके कोई टीवी सीरीज़ हो गई या मूवी देखती हूँ। सो इन केस मुझे अगर उसको स्टॉप करना होता है या वॉल्यूम ऊपर नीचे करनी होती है, तो मैं बहुत ईजिली कीबोर्ड पे बस टाइप करती हूँ और वो हो जाता है। मुझे लाइट जलाने की या अपने मोबाइल से टॉर्च ऑन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद इसका फीचर है। तो ये तो हो गई कीबोर्ड की टच पैड और कीबोर्ड की कीज की यूजेज की बात। अगर कीबोर्ड की पोर्ट्स की बात करें तो इसके राइट हैंड साइड एंड बैक में एयर वेंट्स हैं, जिससे हीट रिलीज होती है। बाकी राइट साइड पे ही आपको चार्जिंग प्लग पॉइंट, USB 3.0 टाइप ए एंड माइक इन पॉइंट मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड की बात करें और देखा जाए तो इसमें USB 2.0, USB 3.0 टाइप ए एंड USB 3.0 टाइप सी है। इसके अलावा आपको इसमें HDMI पोर्ट भी मिलता है। दोस्तों, ये थी पूरा कीबोर्ड स्पेसिफिकेशंस ऑफ Acer Aspire 7। अगर ओवरऑल
इसको रेट किया जाए तो आई विल रेट दिस कीबोर्ड seriously 5 on 5 because of its user friendly experience and comfortable usage. हे गाइस, सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो एंड आपको पता चल गया होगा कि Acer Aspire 7 की साउंड क्वालिटी प्लस उसकी जो कीबोर्ड एंड टच पैड की यूजेज है वो कैसा है. सो मीट यू द नेक्स्ट टाइम इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन स्टे ट्यून्ड एंड बाय बाय.